आप सभी को नमस्कार। मेरा नाम है विश्वास, समाचार भारत से। और आज हम आए हुए हैं कासन गांव में, जहां पर अपराधियों के ऊपर हरियाणा सरकार का जो प्रहार है वो लगातार होता दिख रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पीछे किस प्रकार से कासन गांव में बलबीर उर्फ छल्ला के अवैध साम्राज्य के ऊपर प्रशासन ने सर्जिकल स्ट्राइक किया है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि 1000 गज की जमीन थी जिसको प्रशासन ने अतिक्रमण मुक्त कराया है। नोडल अधिकारी RS बाट की अगुवाई में ये कार्रवाई हुई है और यहाँ पर पुलिस महकमा भी काफ़ी भारी तादाद में मौजूद था। तो आपने देखा किस प्रकार से अपराध और अपराधियों को हरियाणा सरकार अब एकदम बर्दाश्त नहीं करेगी। आपका क्या मानना है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।